अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू पाक हेल्थ टिप्स। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। देगर फलों के मुकाबले में आंवला की एक हैरत अंगेज खसूसियत ये है कि इसमें मौजूद विटामिन सी का जखीरा पकाने के बाद भी ज़ाया नहीं होता। आंवला हड्डियों की बोसीदगी, भुरभुरेपन, जोड़ों के दर्द और हड्डियों की बीमारी में इस हद तक शिफा बख्शता है कि मौरूसी बीमारियां भी ख़त्म हो जाती हैं। ये जिगर की फालियत और बहाली में अहम तरीन शफाई असरात फराहम करता है। ये हमवार और सख्त होते हैं। इसकी बाहरी सतह पर 6 अमूदी लंबी लाइनें या लकीरें होती हैं। ग़िज़ा और दवाई खसूसियात। आंवला बहुत सी बीमारियों का इलाज करने की सलाहियत रखता है। ये विटामिन सी का बेहतरीन ज़रिया है। इसमें किन्नू के मुकाबले में 20 गुना ज़्यादा विटामिन सी की खसूसियात मौजूद होती हैं। इसकी एक हैरत अंगेज़ खसूसियत ये है कि दीगर फलों के मुकाबले में पकाने के बाद भी इसमें विटामिन सी का ज़ख़ीरा ज़ाया नहीं होता। आंवला का ताज़ा फल 80% प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, रेशे, मादनियात और विटामिन फराहम कर सकता है। आंवला जिस्म के कोलेस्ट्रॉल को दुरुस्त रखता है। आंवला जिस्म की शरियानों और वरीदों में जमा होने वाले कोलेस्ट्रॉल को खुद में मौजूद विटामिन सी की ताकत से ख़त्म कर देता है। ये ब्लड प्रेशर कम करता है। इसमें एंटी वायरल और एंटी माइक्रोबाइल की ज़बरदस्त खसूसियात होती हैं। ये हड्डियों की बोसीदगी, भुरभुरेपन, जोड़ों के दर्द और हड्डियों की बीमारियों को इस हद तक शिफा बख्शता है कि अगर ये बीमारियां मौरूसी भी हों तो ख़त्म हो जाती हैं। आंवला जिगर की फालियत और बहाली में अहम तरीन शफाई असरात फराहम करता है। आंवला का इस्तेमाल हमें बहुत सी बीमारियों से महफूज रखता है। इस फल का हर हिस्सा ही शफाई ख्वास का हामिल है। आंवला के पत्ते भी जख्म और गुर्दे के अमराज में मुफीद करार दिए जाते हैं। तिब्बी तहकीक के बाद ज़ियाबेतिस, छूत की बीमारियों, आंवला दिल के अमराज, बांझपन, नामर्दी, याददाश्त की कमज़ोरी, मैदे के अमराज, तेज़ाबियत, कीड़ों की अफजाइश, पेट में कीड़े वगैरह हो जाना, पेशाब की नालियों और पेशाब से मुतल्लिक़ा अमराज, जहनी बीमारियों और जल्दी मसाइल के साथ साथ सर चकराने के मर्ज में बेहतरीन शिफा फराहम करता है। आंवला इजाफी थूक की पैदाइश को रोकता है। ये मतली, चक्कर, उल्टी, जिस्म के दर्जा हरारत में अदम तवाज़ुन, जिस्म की गर्मी का बढ़ जाना, माहवारी निज़ाम में ख़राबी और जरियान से निजात दिलाता है। आंवला का इस्तेमाल कैल्शियम के इंतज़ाब को बढ़ाकर हड्डियों, बालों और नाखूनों को मजबूती बख्शता है। आंवला का खुश्क फल डायरिया और पेचिश का शाफी इलाज है। आंवला जरासीम कश होता है। आंवला बालों को भी नई ज़िंदगी बख्शता है। 1 गिलास पानी में 1 लीमू निचोड़कर 1 चमचा शहद मिलाएं और इसे 2 खाने के चमचे आंवला के साथ निहार मुँह चबाकर इस्तेमाल करें। ये ताजगी और तवानाई का खजाना फराहम करने में मावन मददगार है। इसे इस्तेमाल करने से पूरा दिन हशाश बशाश और तवानाई से भरपूर गुजरेगा। चाइनीज़ थेरेपी में रवायती तौर पर इस फल को यूगेनिजी कहा जाता है, जिसका इस्तेमाल गले की खराश और इन्फेक्शन से महफूज रखता है। बतौर ग़िज़ा, आंवला को बतौर ग़िज़ा कच्चा भी खाया जा सकता है। इसे कई किस्म की डिशेस में भी इस्तेमाल किया जाता है। आंवला को नमक और मसाला जात की शमूलियत के साथ अचार बनाकर खाया जाता है। आंवला को मुख्तलिफ किस्म की दालों के साथ भी पकाकर खाया जाता है। आंवला का सफ़ूफ कई किस्म के पकवान, सलाद और सब्जियों में इस्तेमाल होता है। आंवला के सफ़ूफ को एयर टाइट जार में 1 बरस तक महफूज रखा जा सकता है। आंवला को नमक के पानी में ज़रा सी हल्दी के साथ भिगो कर रखा जाता है, जो फलों के सलाद की ड्रेसिंग में बेहद लुत्फ़ देता है। नाजरीन, अगर आप इसी तरह हमारी वीडियो से मुस्तफ़ीद होना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी नई से नई मालूमाती वीडियोस आपको मिलती रहें। शुक्रिया।